नमस्ते, कैसे हो आप सब। आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही सीरियस है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इन्हें इस बीमारी या इस टॉपिक को इग्नोर करना चाहते हैं, लेकिन प्लीज़ अगर जिनको ये प्रॉब्लम है वो इस वीडियो को ज़रूर देखें और जिनको नहीं है वो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें। क्या पता ये आपके काम आ जाए। तो आजकल की जो हमारी लाइफ स्टाइल है वो इतनी ख़राब हो चुकी है, जो हमारा खान पान है वो इतना ख़राब हो चुका है कि लोग इसमें ढल चुके हैं। इसी कारणवश बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कई बीमारियों से घिरे होते हैं। उन्हीं में से ये बीमारी है साइनस बहुत सारे लोगों को होता है और उन्हें इस चीज़ का एहसास नहीं होता जब उनको ये स्टार्टिंग होती है। ये उनको तब एहसास होता है जब वो बड़ा रूप ले लेती है। तो मैं चाहती हूँ अगर आपको छोटी सी भी दिक्कत है तो आप इस थेरेपी का प्रयोग करें या इलाज करें। हम नहीं चाहते कि वो बीमारी बड़ा रूप ले ले। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको साइनस की प्रॉब्लम होती है। साइनस मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके सिर में दर्द होता है, नाक में खुजली होती है। ऐसे बहुत सारे कारण हैं बस उन्हें इस सब चीज़ का सामना करना पड़ता है जिनको साइनस की प्रॉब्लम होती है। तो आज मैं बताने वाली हूँ कि साइनस क्या है और इस साइनस से बचने के लिए हमारे पास एक सबसे अच्छी थेरेपी है आप लोगों के लिए। आप इस थेरेपी का प्रयोग करें और हमें बताना। हम बताती हूँ। अब मैं इसके बाद बताने वाली हूँ कि इसके क्या कारण है और ये किस कारण बस हो। तो साइनस क्या है? साइनस को एक आम तौर पर सांस की बीमारी या इन्फेक्शन के कारण बताया जाता है, या नाक की हड्डी बढ़ जाती है उसके कारण बस भी साइनस की प्रॉब्लम होती है। जिनकी नाक की हड्डी बढ़ती है उन्हें भी, जिनकी नाक की हड्डी बढ़ जाती है उनको भी साइनस की प्रॉब्लम होती है। और इसी कारण बस उन्हें ठंड लगती है, जुकाम होता है और धूल से एलर्जी हो जाती है। उन्हें किसी भी मौसम में सर्दी जुकाम हो जाता है। उस सब चीज़ से बचने के लिए अगर किसी को साइनस की प्रॉब्लम है या उनकी नाक की हड्डी बढ़ चुकी है तो उसे कैसे बचा जाए और उसके लिए कौन सी ऐसी थेरेपी है। जिन लोगों को इस तरह की प्रॉब्लम होती है उन लोगों को चिड़चिड़ापन और हर इन्फेक्शन, धूल मिट्टी से एलर्जी हो जाती है, वो इस सब चीज़ों से दूर रहना चाहते हैं। तो अगर आपको अपनी साइनस की प्रॉब्लम को ख़त्म करना है या नाक की हड्डी बढ़ गई है, उसके कारण आपको ये इन्फेक्शन हो चुका है और आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, या आपको साइनस की कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आपको ये थेरेपी ज़रूर करनी चाहिए। तो जिनको ये सब कारण है, जैसे कि सिर में दर्द होता है साइनस की वजह से, बुखार आता है और उनकी नाक में खुजली होती है और बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से उनकी नाक जम जाता है, उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है। रात को जो सोते हैं उस टाइम भी उनको सांस लेने में दिक्कत होती है, कफ जम जाता है, उन्हें ऐसा लगता है कि नाक बिल्कुल बंद है, वो सांस ले ही नहीं पा रहे हैं। ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम होती है जिनकी वजह से उनको साइनस की दिक्कत होती है। उनको ये सब दिक्कतें झेलनी पड़ती है जिनको साइनस की प्रॉब्लम होती है। तो हम उन सब के लिए एक थेरेपी लेके आए। उस थेरेपी में आपको क्या करना है, स्टार्ट करते हैं थेरेपी। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी जो नॉस्ट्रिल है, नाक है, नाक के पास ये ऐसे एरिया में यहाँ पे एक हड्डी होगी, यहाँ पे और इसके ऊपर जो हमारे नोज पिन है, आप कुछ भी कह सकते हो, यहाँ पे एक गड्ढा होता है, हड्डी होती है यहाँ पे ना। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे दबाना है 20 सेकेंड तक, 20 काउंट करना है और 20 सेकेंड दबाना है। उसके बाद आपको ऐसे करके यहाँ पर कान के पास तक ऐसे दबाते हुए यहाँ पर लेके आना है। 20 सेकेंड यहाँ होल्ड करना है। उसके बाद वापस दबाते हुए यहाँ तक, वापस जहाँ पे हड्डी थी वहाँ पर, फिर वापस यहाँ से ऊपर की तरफ ऐसे, और ये पूरा आईब्रो के ऊपर माथे से ऐसे दबाते हुए यहाँ पर ऐसे 20 सेकेंड करना है। ऐसा 20 सेकेंड फिर छोड़। ये आपको कम से कम 3 बार करना है। आपको मैं फिर से बता देती हूँ कि कैसे करना है। सबसे पहले आपकी नोज से आपकी नाक के इधर साइड यहाँ पर एक हड्डी के पास, यहाँ पे आपको इन्हें 20 सेकेंड तक दबाना है। ऐसे करके 20 सेकेंड दबाना है। ये ऐसे करके दबाते हुए यहाँ तक, दबाते हुए पूरा गाल तक लेके आना है, ये कान के पास तक, यहाँ तक दबाया 20 सेकेंड। फिर वापस लेके आए यहाँ पर, फिर वापस ऊपर की तरफ ऐसे, फिर ये ऐसे आईब्रो के पास ऐसे दबाते हुए यहाँ पर गोल गोल घुमाना है 20 सेकेंड तक।
ये आपको कम से कम 3 बार करना है। ये 20 सेकंड होल्ड किया, वापस ये किया, यहाँ पर होल्ड किया, फिर वापस लेके आए, फिर ऊपर लेके गए, ऐसे दबाते हुए पूरा जितना आप दबाते हैं, और फिर यहाँ पे गोल गोल। आपको ऐसे नहीं, आपको ये ऐसे खींचते हुए लेके जाना है ऊपर, आराम आराम से खींचते हुए, जितना आप खींचते हुए ऊपर लेके जा सकते हैं, और फिर गोल गोल। ये 3 बार करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेफ़्ट साइड को, नॉस्ट्रिल को ऐसे करना है, ये देख सकते हैं, इधर की तरफ ऐसे, और फिर इस तरफ ऐसे, नाक को ऐसे, जितना आप कर सकते हैं। आपको चटकने की आवाज़ आएगी जैसे आप किसी हड्डी को चटका रहे हैं, ये ऐसे। आपको आराम से करना है। आप जब ये थेरेपी करो, कम से कम आपको 3 बार करना है। ऐसा कुछ नहीं है कि खाना खाया ये करा, ऐसा कुछ नहीं है। आप इसे कभी भी कर सकते हो, जब भी आपको टाइम मिलता है आप तब भी करो, और आपको बहुत अच्छा रिलैक्स मिलेगा। जिनको साइनस की प्रॉब्लम है, प्लीज़ ये वीडियो, जिसको साइनस की प्रॉब्लम है उनको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और हम चाहते हैं सब लोग स्वस्थ रहें, सब लोगों को इसके बारे में पता चले। तो आपसे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक शेयर करेंगे और कमेंट करना नहीं भूलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी तरह आपके नई नई वीडियो लेके आएंगे। और जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा वो सब्सक्राइब करें।